नमस्कार दोस्तों, इंस्टेंट रिपेयरिंग में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हमारे पास सैमसंग का A23 मॉडल फ़ोन है और इसका चार्जिंग पिन ख़राब हो चुका है। चलिए दोस्तों, मोबाइल को ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें किस तरीके का पिन लगा हुआ है और किस तरह से उस पिन को चेंज करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को देखते रहिए। थोड़ा सा मैंने वीडियो को फास्ट कर लिया है और आप चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, बोर्ड को बाहर, चार्जिंग बोर्ड को बाहर निकाल लिया है और इसे हम अब स्टैंड में लगा लिया है और थोड़ा सा पेस्ट लगा के और हम इसे हॉट गन से हीट देंगे। आपको हीट देते समय थोड़ा सा ध्यान रखना है, अपने हॉट गन का टेम्परेचर 300 साढ़े 300 पे सेट कर ले। इतने में आपका किसी भी तरह का चार्जिंग पिन टाइप सी हो या V8 हो निकल जाएगा। तो हम पिन को थोड़ा देर गर्म कर लेते हैं और गर्म करने के बाद ये देखिए पिन हिलने लगा है। इसे हम पिन को निकाल लेंगे और फिर जल्दी से नए पिन को लगा कर दिखाएंगे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर दिया है और इस पिन को हम सोल्डिंग से थोड़ा सा मिला लेंगे, अच्छे से सारे बॉल को प्रॉपर बना लेंगे और उसके बाद फिर से हम नए वाले पिन को इसमें लगा देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये इसका सेम पिन है। आप डिस्प्ले पर भी देख पा रहे होंगे, इसका इमेज दे दिया है और फिर इसे हम हॉट गन से बस इसे लगाकर और ऊपर से थोड़ा सा प्रेस कर देना है और ये अपने आप जगह पे सेट हो जाएगा। और देखिए ये पिन लग चुका है। अब हम इसे बाहर निकाल के आपको दिखा देते हैं। देखिए कितना अच्छे तरीके से लग गया है। चलिए फ्रेंड, इसे हम जल्दी से बोर्ड में लगा लेते हैं और चेक करके आपको दिखाते हैं पिन सही से लगा या नहीं लगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हमारा जो चार्जिंग प्रॉब्लम का समस्या था वो सही हो गया है और यहाँ पे फ़ोन चार्ज होने लगा है। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारा नेक्स्ट वीडियो विदाउट SMD मशीन यूज करके और टाइप सी पिन लगाने पे आने वाला है। तो तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जुड़े रहिए हमारे इंस्टेंट रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।